वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। गुड मॉर्निंग भाई, सुबह सुबह काम कर रहा है आज मुझे। कहाँ जाना है? आ जा भाई। यार सुबह सुबह बोल रहे हैं आज शियान से मंगा के लाओ। हमें सुबह सुबह कहाँ से मंगा लाओ उसको यार। नानी के गया है वो। नानी के नहीं गया हुआ, तुझे पता है? नहीं पता तुझे? चल देख के आए। चलो गाइस चलो हम चलते हैं। भाई शियान तो मिला नहीं भाई, वो सो रहा है घर में। क्या हो रहा है? अलविश से गाड़ी मिलाऊंगा भाई। भाई थोड़ी है दोस्त, थोड़ी मेरा अलविश भाई दोस्त तो है, पर मैं कहाँ जाऊँगा इसमें रोने के लिए सुबह सुबह यार। भाई अब बताओ क्या करें अब इसका हैं? अलविश से गाड़ी मिलवा लो, मतलब अलविश से गाड़ी मिलवा लो भाई। अलविश से पुणे गया हुआ बेटा भी भाई। अलविश से पुणे गया है घूमने के लिए। मैं कहाँ जाऊँगा अलविश यार? फिर बोल दे गया मैं यार घर, बोल दे मैं घर जा रहा हूँ अभी, बोल दे भैया तो अभी घर जा रहे हैं, बाद में देखेंगे अलविश मिलने। ठीक है चलो जा रहे देखो। चलो भाई हट, गंदी बात। चले चलो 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 भाई चलो। भाई का बच्चा छोड़ के आता मैं। ठीक है चलो भाई चलो चलो भाई। देख रहे बैठ गया ओए। चले भाई हेलो कर देना ओए पूरी। बाय बाय बाय। हट भाई ये छोड़ दे भाई। चलो घर चलते हैं अब। ठीक है पूरी बाय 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 गाइस। हेलो गाइस। फोन चाहिए तुमको? हट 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 हट। चल ठीक है निकल चुके ऑलमोस्ट, देख सकते हो तुम। वही कार है मर्सिडीज हम पे। अभी भी निकल के आए हम। ठीक है गाइस, एक नंबर की वो आ रही यही बनाओगे वीडियो। अरे यार आपने हाईवे कही थी यार भाई। एक नंबर के लोकेशन है, आपको तो बढ़िया मजा आता है। ये देखो गाइस, पूरी वीडियो को करना। ठीक है लाइक करना, कमेंट भी करना, सब्सक्राइब भी करना चैनल। ठीक है गाइस। ये क्या कर रहे हैं आप बैठ के? अंकल यहाँ पे कुछ कर रहे हैं, बैठ के बात कर रहे हैं यहीं पर ही। गाड़ी स्टार्ट हो रही लोकेशन के हिसाब से। पीछे लो और पीछे लो। पेट्रोल नहीं है क्या? टायर वैसे काट दो। हाँ वैसे पूरा काट दो। हाँ अब ठीक है भाई, एक नंबर का लोकेशन भाई। अभी ना वो आई है, अभी अपने पास वो आई है। ऊपर में नहीं आ रहा होती ना, ऊपर में नहीं आई भाई। उसके बाद सुनाऊंगा मैं आपको भाई। अभी दिखाता हूँ आपको, वहाँ पे खड़ी है वो भाई। इतनी मस्त लग रही है कलर भाई, एक नंबर कलर है भाई। देखो भाई वो रही भाई, उसका दो सलेंसर है ना, जो सलेंसर लगाना भाई एक नंबर से लग रहा है भाई साहब। भाई देखो भाई कंपनी का वो लग रहा है, एक नहीं भाई दो है। देखो अब इसके बाद सुनेंगे गाइस। ठीक है वो चाबी लेने गए हैं, देखते हैं भाई एक नंबर की बताएगी ना। चल देखते हैं तो भाई की चाबी, इसका साउंड सुनेंगे अब। चलो भैया चलो भाई चलो, मजा आ जाएगा ना बढ़िया। अरे आप भाई देखो होगी स्टार्ट। अब एक चाबी लगा रहे हैं अब। भाई देख रहे हो बढ़िया बढ़िया एक नंबर। यार मिलनी ऊपर कैसी हो रही है गाड़ी यार? छोटी सी बहुत है यार। ऐसी होती है, ऐसी होती है। शीशा खोलो ना, शीशा क्या खोलेगा इसका? भाई देखो भाई देखो मिलने के ऊपर क्या है वो सिस्टम। बहुत टाइट है, टाइट तो मिनी को टाइट हैंडल है। देखो ये इसको देख रही है गाय को, वो देखो भाई गाय खड़ी। अगर गाय यहाँ पे आ गई ना भाई, ये गाय को काटती भाई, ये भगती गाय को काटने के लिए भाई। ये आज ना शू भाई देखो क्या देखो शू क्या देख रही है बेचारी गाय। अगर तो यहाँ पे आई बताइयो, वापिस जा वहाँ से, वापिस जा जा वहाँ से वापिस जा भाई। देख रहे हो डॉगी क्या जगह है, मेरा बहुत गुस्सा आता है। हाँ अंदर जा, अंदर चुपचाप जा अंदर। भाई क्या कर रहे हो? पानी डाल रहे हो ऊपर से भाभी, देख रहे हो भाई ऊपर देखो भाई। गाय पानी डालती बेचारी ऊपर भाई। अभी देखना, अभी देखो हो जाएगा अभी आएगी देखना। नहीं भाई ये देखो चल क्या है भाई। देखो भाई
लड़ाई हो गई। ड्यूटी की बात है बस। है नहीं तो फिर हाँ क्या हो गया? हम जा रहे हैं ना आराम से, अब नौकरी करते हैं हम। वही तो कह रहा हूँ। आप भी कहीं नौकरी कर होते हैं तो आपको पता चल जाता है। हाँ भाई कैसे ड्यूटी कर रहे हैं, ड्यूटी कर रहे हो ना, तो वहाँ कोई बाहर का बंदा जाएगा तो आप अंदर आते जाते रहते हैं बाहर के बंदे उसमें। तो अगर पार्क है, पब्लिक पार्क है यार। पार्क कौन सा है ये पार्क नहीं और क्या है? ये सरकारी पार्क है यार। और कौन सा पार्क है फिर? ये सोसाइटी का पार्क है। उन्होंने खरीद लिया उनने, फिर ये खर्चा उठाती है सोसाइटी, सरकार नहीं उठाती नहीं खर्चा। सरकार नहीं उठाती है तो सब सरकारी इलाका है, वैसे भी है इलाके सारे सरकारी है। भाई देख रहे हो ऐसे करेंगे अंकल। अब भाई देख रहे हो अंकल भगा रहे दुकान, ये वहाँ से पार्क से भगा रहे, अंकल को कंप्लेन करनी पड़ेगी। भाई यार यूँ कर रहे हैं, और बंदे अलाउड नहीं है यहाँ पे यार। बंदे अलाउड क्यों नहीं भाई? थारा पार्क है कोई? इसको बताऊँगा बंदे, जल्दी रुक जाओ। चलो भैया। हाँ जी गए थे आप लोग? हैं कितने बजे गए थे इधर? हम हाँ हम तो अभी आए, क्या हो गया? किधर का है? हम वहाँ से पार्क में से आए हैं, यहाँ से तो गए थे, यहीं से निकल गए तो बजे ही नहीं गए थे कि आधे घंटे भी नहीं हुआ है। हुआ क्या? जाओ जाओ, अलाउ नहीं है, जाओ। अगर बीमारी की बीमारी हम लेने क्या आए हैं वैसे? बर्थडे के कपड़े 150 वाइस 160 160। क्या ले रहे हैं? मुझे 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 क्या लेना है भाई? जा कर रहे यार, मुझे पसंद कर देंगे भाई। 160 ये 60 रुपये की गए भाई। देखो बड्डे की शॉपिंग 150 वाली जीन्स, 150 रुपये की जीन्स है और 700 रुपये की थोड़ी है। भाई ये ठीक लग रही जीन्स, देखो ये ठीक लग रही है ना? ये देखो भाई, ये देखो ना, पहन के दो घर भाई। ये देखो जी क्या कह रहा भाई? यहाँ से मत जाओ, तुम्हारा डेली का हो गया अब भाई। देख रहे हो तुम्हारा क्या स्मार्ट लग रहा है गाइस, मतलब स्मार्ट ही हो गाइस भाई। तुम तरह सब्सक्राइब कर लो भाई। तुम मेरा क्या लेगा? स्पोर्ट्स शूज 150 वाले, 150 वाले स्पोर्ट्स शूज चाहिए मुझे, 150 वाले स्पोर्ट्स शूज। दिलवाया नहीं मुझे, देख रहे हो ऐसे ले जाऊँ घर पे भाई। कुछ दिलवाया भी नहीं भाई। बर्थडे शॉपिंग कर रहे खुद ही भाई। ये देखो, ये मांग, ये देखो, ये शकल देखिए अपनी, देख वो देखो गाइस कितनी दूर है वो देखो। भाई बर्थडे गिफ्ट है उसका। अरे बर्थडे पे दे दूंगा, बर्थडे पे भाई। ये देखो